Green 30, short one, take one. मोबाइल लेके ब्लॉगिंग शुरू हुई है। मेरा भैया छोटा है, हम यहाँ पे काम करते हैं, ये सही भी काम करते हैं। अब हम लोग नमाज वगैरह पढ़ने जा रहे हैं। हम लोग नमाज पढ़ के आ गए थे वापस चर्च की। ये देखें यहाँ पे मैं गाइस काम करता हूँ। ये खान बेकरी अभी बंद है, नमाज पढ़ने गया है। भाई समझाएंगे लोग गाइस उसकी ना तबीयत खराब है, बुखार हो रहा है, उसकी बह रही है। अभी मिला नहीं, मुझे जैसे ही वो मिलेगा फिर आप लोगों को भी दिखाएंगे। अभी मैं ड्यूटी पे जा रहा हूँ, जब मुझे छुट्टी होगी ना तो जब हम हॉस्पिटल जाएंगे फिर आप लोगों को कितना ही का जमा थोड़ा हो गया तो भी खा जो अच्छा तरीके से चेक करें। लाइक और सब्सक्राइब करा करो यार, मैं बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियोस वगैरह बनाता हूँ। लाइक और सब्सक्राइब करना आपको दिखाएंगे क्या लगे हम लोग। लाइक और सब्सक्राइब करा करो यार, बहुत मेहनत लगता है बनाता हूँ मैं आपके लोगों के लिए। ठीक है, ये देखिए मैं भाई यहाँ पे आ गया हूँ, इधर से नाश्ता लेने में। अभी आपको दिखाते हैं नाश्ता क्या लेने लगे। गाइस कुलचे लग रहे हैं अभी, ये भाई वगैरह लगा रहे हैं। ठीक है, ये भी हैं और ये मैं अभी साथ में खाना ले रहे हैं, लेके फिर आपको दिखाते हैं। अभी वहाँ से सामान भी लेना है। जब यहाँ से कुलचे वगैरह निकाल के कस्टमर को देते हैं, जो कस्टमर आए यहाँ से लेने, यहाँ पे आए विजिट करें, बड़े अच्छे कुलचे होते हैं इनके। ये नान चने भी आए इनके साथ ही। ठीक है, अभी लेके आपको दिखाते हैं। तो भाई कुलचे हमने ले चुके हैं, अब हम खाने में मिलेंगे ये भाई से। ठीक है, नान चने हम नाश्ता उस्ताद और मैं हम सारे नाश्ता करने लगे हैं अभी। ठीक है, ये भाई हम बना रहे हैं। ठीक है, ये भी पैक होने लगे हैं और ये मैं खड़ा हूँ भाई से। लो भाई अब हम जाके नाश्ता करने लगे हैं। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब करके खाना यार कैसा लगा। तो आगे भी और भी मेरी वीडियोज़ आती रहेंगी आपके लिए। लाइक सब्सक्राइब तब तक छुट्टी हो गई है। ठीक है, हम किसी का वेट कर रहे हैं और ये देख लें, ये हम रोड पे खड़ा हूँ मैं, किसी का वेट कर रहा हूँ। जैसे भी चाहता है बैठ के घर जाते हैं घर जाए खाना। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब करना यार आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, वीडियो वगैरह बनाते हैं। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करो। तो गाइस हम स्टेशन में बैठ गए हैं। ठीक है, और जा रहे हैं आपको ये देख लीजिए जा रहे हैं। आ गया था नाश्ता करने में, तो चाय पी लें साथ थोड़ी देर तक। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब करें। अजान हो रही है अभी तक तो नमाज पढ़ने भी लगा। ठीक है, ये देखें मैं चाय पीने लगा हूँ। ठीक है, चाय के साथ रस खाऊँगा। ये देखें ये रस पड़े हैं, ये मुझे आराम बाइक सही करवाने जा रहा हूँ। नमाज वगैरह सारा कुछ पढ़ के मैं अब घर आ गया था। ठीक है, अब तो मैं जो आ रहा हूँ बाइक वगैरह सही करवाने। तो बाइक थोड़ा इशू कर रही है, मीटर नहीं चल रहा, क्लच भी ख़राब है और भी बड़ा इसका काम होने वाला। अभी मैं कहने लिए देखिए मैं रास्ते में बाइक लेके जा रहा हूँ। ठीक है, तो अभी बाइक सही करवाता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाऊँगा कहाँ से सही करवाई है। ठीक है, दुकान पे आ गए हैं। ठीक है, मकानिक भाई अब बाइक सही कर रहे हैं। देखें ये बाइक सारी सही हो रही है अभी मेरी। जैसे ही बाइक सही होती है फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ठीक है, ये बाइक मकानिक सही कर रहे हैं। देखें आगे से चक्का खोलने लगे हैं बाइक का। बाइक सही हो रही है, जैसे सही हो गया फिर आप लोगों को ठीक है। और अब हम लोगों को मैं घर की तरफ वापस जा रहा हूँ। ठीक है, आगे का प्लान अभी आपको बताते हैं थोड़ी देर में। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बाइक बिल्कुल ठीक हो गया, मीटर भी चलने लग गया, हर चीज़ चलने लग गई है। फिर मैं जा रहा हूँ, ये भाई ने सही किया। ये देखें ये मकानिक भैया। ठीक है, तो ये देख लें ये व्यापार अभी सही करने आ रहे हैं गाड़ी। तो ये हम पंप रोड से खरीदना जा रहे हैं। ठीक है,
घर जा रहा हूँ तो आपको सीधा घर जाके मैं बाइक चलाते हुए मैं वीडियोस वगैरह कम ही बनाता हूँ, क्योंकि मैंने बाइक रोड की तरफ भी तवज्जो देनी होती है इसलिए ठीक है। उसकी फार्मेसी पे मैं से छोड़ने है वो अंदर चला गया। ये दुकान है आगे यहाँ पे सामान वगैरह दे लाइक और सब्सक्राइब करके नेक्स्ट